हेलो गाइस, आज मैं बनाने जा रहा हूँ सिंपल चिकन करी। जहाँ मैंने लिया है 500 ग्राम्स चिकन, जस्ट बेसिक चिकन करी, जिसको पहले हम मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेशन के लिए हमने इसमें डाला है 1 चम्मच हल्दी पाउडर, जस्ट 1 टीस्पून ऑफ हल्दी पाउडर। और अगर हमारे पास कश्मीरी मिर्च है तो वो भी 1 टीस्पून। इसे हम सारा मिक्स कर देंगे। प्लस थोड़ा सा हमने इसमें नमक ऐड किया है। ओके, इसको बाइंड करने के लिए हम ले लेंगे इसमें थोड़ा सिरका। ये थोड़ा टॉक्सिक हो जाएगा इससे। इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसको मैरिनेशन के लिए 15-20 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे, ताकि चिकन में एक फ्लेवर आ जाए। ये हमने इसे मैरिनेट कर दिया। हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और विनीगर में। इसके बाइंडिंग के लिए हम इसमें थोड़ा सा तेल भी मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा तेल। दैट्स इट। बस ये हमारा मैरिनेशन तैयार हो गया चिकन का। ऐसे किसी ठंडी जगह पर, इनफैक्ट हम फ्रिज में डाल देंगे फॉर हाफ एन आवर। और तब तक हम तैयार करते हैं इसकी ग्रेवी। ओके।